हेलो सर, क्या हुआ है आपको? घुटने में दर्द हुआ। कब से? ये तो 5-3 महीना। 3 महीना हो गया है। और कोई डॉक्टर वगैरह को दिखाए हैं क्या? डॉक्टर को दिखाया है, वो एक्सरे एक्सरे वगैरह किया है ना क्या? अच्छा, क्या बोले एक्सरे देख करके? एक्सरे तो ये डॉक्टर के पास जाएंगे आज। आज जाएंगे। हाँ। तो व्यूअर्स, मैं देख रहा हूँ इनका एक्सरे में ऐसा कोई खास दिख नहीं रहा है। हाँ, थोड़ा सा स्पेस बढ़ गया है इनका एक्सरे में। फिलहाल आपको सर चलने में क्या तकलीफ हो रही है? बस ये घुटना में दर्द हो रहा है। दर्द होती है। और आप थोड़ा सा चल के दिखा सकते हैं हमारे व्यूअर्स को? यही सामने में चलिए बस। हाँ हाँ, चलिए। आपको लग रहा है एंक्लोजिंग भी है आपको क्या? थोड़ा झुक के चल रहे हैं। अच्छा, बैठिए सर। एंक्लोजिंग फिर भी कितना साल हो गया? 2018 से। 2018। अच्छा, आप तो डॉक्टर लोगों को किसी को दिखाए थे? कोई डॉक्टर? कहाँ पर? आसाम में। आसाम में दिखाए थे। तो वो क्या बोले वहाँ पर? ये दिया, बायोलॉजिकल इंजेक्शन दिया। अच्छा, और कुछ नहीं, वो बस दवा देकर एक्सरसाइज करो। ठीक है। तो व्यूअर्स, मैं आज इनका जो है घुटनों में दर्द है बोल रहे हैं, तो मैं आज इनका घुटनों का दर्द के ऊपर में थोड़ा सा डिस्कस करना चाहता। ठीक है, थोड़ा सा सो जाइए, आप सो जाइए। देखिए इनका जो है मैं घुटना देख रहा हूँ, थोड़ा सा कर्व हो गया है दोनों घुटना। लग रहा है सर आपका वेट भी थोड़ा ज़्यादा है। हाँ, कर्व हुआ है ना, तो वेट भी ज़्यादा है। ठीक है, आप एक काम कीजिए, तो इधर माथा कीजिए, उधर पैर कीजिए। इधर पैर कर लीजिए, इधर माथा कीजिए। सीधा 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 सुपाइन टूटिए। नीचे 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 नीचे, आप थोड़ा नीचे कीजिए। बस बस बस। ओहो, इसमें आपको छूने में तकलीफ हो रही है? अच्छा, आप बिना तकिया के अभी सो ही नहीं सकते हैं? ठीक है, मैं हल्का आपका नेक रिलैक्स करने की कोशिश करूंगा। हल्का हल्का नेक रिलैक्स करने की कोशिश कर रहा हूँ। इसे आपको तो एंक्लोजिंग है, थोड़ा सा समय लगेगा। हल्का हल्का मैं करते हुए पैर की ओर जाऊंगा। सब पूरा जाम होके है। लंबा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। अब मैं आपका पैर सेट करने का कोशिश कर रहा हूँ। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए, पूरा लंबा छोड़िए। लंबा छोड़िए। और एक बार आप थोड़ा ऊपर उठ जाइए। बस लंबा सांस।
लूज लूज लूज, हाँ लूज, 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 एक काम कीजिए, आप इधर इधर माथा कर लीजिए, हमको थोड़ा सा तकलीफ हो रही है। आपको उधर सामने जाना पड़ेगा। हाँ हाँ, इधर पैर कर लीजिए। आप सामने जाने के लिए ठीक है। हाँ बस, पैर फोल्ड कीजिए। हाँ एकदम लूज रखिएगा, हाँ लूज, लंबा सांस छोड़िए, फिर छोड़िए, लूज, लंबा सांस छोड़िए। हाँ अब आ जाइए इधर, पैर झुला के थोड़ा सा बैठिए। बुलाओ तो बेटा, कोई यदि घर में है। अरे मिठो, माँ हंसो। थोड़ा सा धक्का देके पकड़िए, इधर आ जाइए, इधर आ जाइए, बस इसको थोड़ा सा ऐसे धक्का देके बैठ ऊपर बैठिए। यहाँ बैठ जाइए, पहले आप बैठिए बस, और इसको ऐसे खींचिए। हाँ अपने अपने और ऐसे खींच लो। हाँ, लंबा सांस, और एक बार, आप इधर आके बैठिए। अपने आप खींचिए, और एक बार छोड़ दीजिए। अब लेट जाइए, लूज रखिए, पैर को यहाँ रखिए। छोड़ दीजिए, एकदम हल्का रखिए पैर, एकदम हल्का रखिए पैर। और एक बार लंबा सांस, इधर इधर पैर, इधर माथा करके लेट जाइए। और आ जाइए, एकदम लूज पैर रख दीजिए। अच्छा अब थोड़ा उठ के बैठिए।
अब ठीक है। चलिए लो लो, छोड़ दी। लूज। अब पेट के बल लेट जाइए, उधर माथा कीजिए। उधर उधर, हाँ हाँ, स्ट्रेट माथा कीजिए, पेट के बल लेट जाइए। पेट के बल लेट जाइए, हाथ दोनों पीछे ले लीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लूज रखिए, पैर लूज। आप उठ जाइए, उठ के थोड़ा चल के देखिए, हल्का हल्का, बस यही सामने में चलिए। कैसे लग रहा है अभी चलने में आपको? फिर भी कैसा, लगभग बहुत 80%। 80% तक आपको रिलीफ मिल गया। हाँ सर। क्या बैठ के कभी ऐसे बैठते थे भी क्या? ऐसे नॉर्मल हम लोग का इंडियन टॉयलेट जैसे होता है उसी में बैठते हैं कि कोमोट है आपका? कोमोट तो यहाँ पर नॉर्मल टॉयलेट, वो जहाँ पर आप जॉब करते हैं। तो देखिए, आप इधर घूम जाइए, थोड़ा सा तिरछा हो जाते हैं हम लोग। हाँ चलिए, इधर आ जाइए, इधर आ जाइए, इधर। हाँ बैठिए, अब बैठिए, खड़े हो जाइए। तकलीफ थोड़ा सा ये वहाँ पर लग रहा है, चलिए बैठिए, उठ जाइए, ऊपर उठ जाइए। लंबा सांस लीजिए, हाँ देखिए, खड़े हो जाइए, खड़े हो जाइए। पैर का गैप, जैसे गैप होता है वैसे गैप लेकर के बैठिए। वैसे तो इंडियन टॉयलेट होता नहीं है ना। अब उठिए, लग रहा, उठिए, लग रहा, हल्का हल्का सा लग रहा, फिर भी कितना मैंने पहले से स्लाइड पहले से तो काफ़ी हल्का लग रहा है। तो एक्चुअली सर मैं ये बोल रहा था आपको कि आपको और 1-2 सीटिंग की ज़रूरत हो सकती है, तो इसी में आपको लगभग आराम मिल जाएगा। और रही बात एंक्लोजिंग का, तो मैं नेक्स्ट सीटिंग जब लूँगा तो आपका एंक्लोजिंग के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। थैंक यू।